एवरीवन, आई एम गायत्री एंड वेलकम टू माय चैनल गिनीज कॉर्नर ऑफिशियल। सो गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बहुत ही टेस्टी यमी सा स्नैक्स जो कि बहुत ही क्विकली बन जाता है। उसमें ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ना ज़्यादा तामझाम होता है, बहुत ही फास्ट बनता है। सो आज मैं बनाने जा रही हूँ पिज़्ज़ा कॉर्न। राइट, मैं बनाने जा रही हूँ पिज़्ज़ा कॉर्न जो कि बहुत ही फास्ट बनता है। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं बनाना कि पहले इसके लिए क्या करना है। सो चलो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पर मैंने ये ले लिए भुट्टे। इस अच्छे से मैंने धोकर क्लीन कर लिया है और यहाँ पर मैंने रख दिया था पानी उबालने के लिए। और यहाँ पर मेरा पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है और मैं यहाँ पर सॉल्ट इसमें डालूँगी। मैं यहाँ पे 1.5 स्पून मैंने सॉल्ट डाल दिया है। अच्छे से पानी मेरा बॉईल हो चुका है। अब ये जो भुट्टे मैंने लिए इससे इसमें डालूँगी। और तो यहाँ मैंने भुट्टे पानी में डाल दिया। आपका पानी अच्छा से बॉईल होना चाहिए और इसे मैं 5 से 7 मिनट अच्छा खासा बॉईल होने दूंगी जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। और तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। सो चलो स्टार्ट करते हैं हम आगे की तैयारी। सो यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, ये रहा कॉर्नफ्लेक्स, ये रहा मेयोनीज। और यहाँ पे कुछ मसालों में है, ये है चाट मसाला, ये चाट मसाला है, ये चिली फ्लेक्स, ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक पेपर पाउडर एंड ऑर्गेनो मैंने लिया है। सो हमारा कॉर्न हो चुका है रेडी। अब इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। अब सारे मसालों को जो भी हमने यहाँ पे तैयार कर रखा था, ये सारे को एक एक करके सब में मिक्स करेंगे। सो अब ये मेयोनीज है, इस मेयोनीज को मैं अपने इस पिज़्ज़ा पास्ता सॉस में मिक्स कर दूंगी। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। इसके बाद हमने जितने भी यहाँ पे ये मसाले स्पाइसेस लिए हैं इसे भी इसमें मिक्स करेंगे। ब्लैक सॉल्ट आप अपने अकॉर्डिंग लेना, क्योंकि सॉसेस में भी सॉल्ट होते हैं। यहाँ पे मैंने चाट मसाला लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये रहा हर्ब्स, ये ऑर्गेनो, और ये यहाँ पे ब्लैक सॉल्ट थोड़ा सा मैं ऐड करूँगी। इन सब को अच्छे से मिक्स करना है। सारे सॉसेस मसालों को मिक्स कर लिया है। ये देखो कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इन सारे अपने मिक्स किए हुए सॉस और मसाले को अब हमारे जो भुट्टा है जो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, इसके ऊपर हम मैरिनेट करेंगे। अब इस सॉस को इस भुट्टे पे आराम से लगाएंगे अच्छी तरह से। अब इसमें ब्रश, जो सिलिकॉन ब्रश आता है, उसकी भी हेल्प ले सकते हो। हमारे ये अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब जो हमारा जो कॉर्न था जिसे हमने ग्राइंड किया था, इसमें अच्छी तरह से इससे हमें इसकी कोटिंग करनी है। अच्छे से दबा दबा कर इसकी कोटिंग कर लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से इसकी कोटिंग हो चुकी है। अब इससे हमें बस हल्का सा इसे हमें अब भूनना है। अच्छे से इसकी देखिए कोटिंग हो चुकी है। अब हम इसे भूनेंगे। सो यहाँ हमारा कोटिंग हो चुका है अच्छे से, ये देखो बहुत अच्छा कोटिंग हुआ है। सो अब हम इसे सेक लेंगे। सो यहाँ पर हमारा भुट्टा बहुत ही अच्छे तरीके से सेक रहा है। बस इसे ज़्यादा नहीं, हल्का से सेकना है। ये देखिए हमारा भुट्टा अच्छे से सीख चुका है। अब हम इसे सो
गाइज यहाँ पर मेरा पिज़्ज़ा कॉर्न बहुत यम्मी सा पिज़्ज़ा कॉर्न हो चुका है बनकर रेडी। आप भी अब इस बारिश में बनाओ, अपने घर पर खाओ और इन्जॉय करो। सो मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है, मैं जा रही हूँ खाने। और आई होप मेरा ये छोटा सा कुकिंग ब्लॉग आपको बहुत पसंद आया होगा। सो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना गाइज। बाय बाय।